ये बात है 15 जनवरी 2009 की, जब एक प्लेन 150 यात्रियों और 5 क्रू मेंबर सहित न्यूयॉर्क से उड़ान भरता है। जब प्लेन 3000 फीट की ऊंचाई पर था तब उसके सामने से पक्षियों का कुछ झुंड गुजरा, जिसमें से कुछ पक्षी हवा के साथ प्लेन के इंजन में चले गए, जिसके बाद प्लेन के इंजन में एक धमाका होता है और दोनों इंजन ने अपना काम करना बंद कर दिया। पायलट ने इसका पता चलते ही तुरंत एटीजी को इसकी सूचना दी और फिर एटीजी ने पास वाले एयरपोर्ट पर लैंड करने को कहा, लेकिन काफी दूरी होने की वजह से पायलट ने लैंड करने से मना कर दिया। उस वक्त प्लेन काफी तेजी से एक नदी के ऊपर उड़ रहा था और फिर पायलट ने प्लेन को नदी के ऊपर लैंड कराने का फैसला लिया और एट द एंड पायलट ने प्लेन को नदी के ऊपर सफलतापूर्वक लैंड करा दिया। इसमें कुछ यात्रियों को मामूली चोटें तो जरूर आई, लेकिन सबका जीवित बच पाना किसी चमत्कार से कम नहीं था।